तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? सुबह से करता हूँ सब बहुत अच्छा हूँ। तो गाइस आज की इस नई वीडियो के अंदर मैं लेकर आ गया हूँ शकील नाम की रिंगटोन। शकील नाम की रिंगटोन बनाने के लिए सबसे पहले गाइस आपको अपने फ़ोन के अंदर काइनमेस्टर को डाउनलोड करना है, जो गाइस आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। फिर आपको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद इसको प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। फिर इसको 16 नो पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने भी एक नया इंटरफेस खुल कर आ जाएगा इसका। फिर आपको मीडिया वाले ऑप्शन पर जाना और यहाँ से एक बैकग्राउंड ले लेना है। बैकग्राउंड ले सकते हो या फिर अपनी फ़ोटो भी ले सकते हो, कोई सी। तो चलिए मैं यहाँ से ले लेता हूँ एक पिक्चर जो डाउनलोड मैंने की हुई है। जो भी आप एक पिक्चर लेते हो उसकी सीमा कर लेनी है आपको 23 सेकंड की। तो जो कहीं मैंने इसकी सीमा कर दिया 23 सेकंड की। 23 सेकंड में भी राइट वाला ऑप्शन वापस क्लिक करना है और यहाँ पर इसको लेयर वाला ऑप्शन पर जाना और यहाँ से टेक्स्ट पर लिख देना शकील नाम। तो चलिए गाइस मैं यहाँ पर लिख देता हूँ शकील। तो देखिए मैंने शकील लिख दिया। शकील नाम लिख देना। यहाँ से इसको एक फ़ॉन्ट टूल है जिसका नाम है नेटो सिर्फ फ़ॉन्ट। इसके बराबर कर देना। इसका बराबर करने के बाद इसका कलर आपको चेंज कर देना है। जो के लिए पहले मैंने यहाँ से इसको ये कलर चेंज कर दिया। अभी इसको ओवरले पर जाऊँगा और इसका रिंग कर दूँगा ताकि ये घूमने लग जाएगा। देखिए इसकी कितना मस्त लगा। अभी यहाँ से ऑडियो पर आ जाना और यहाँ से उठा लेना आपको ये बैकग्राउंड म्यूजिक। तो चलिए गाइस मैं यहाँ से ले लेता हूँ ये बैकग्राउंड म्यूजिक। तो चलिए गाइस आपको जो अच्छा लगता है वहाँ से आप एक बैकग्राउंड ले सकते हो। तो चलिए गाइस मैं यहाँ से ये बैकग्राउंड म्यूजिक ले लिया। आप जो भी बैकग्राउंड म्यूजिक लेते हो उसकी आवाज़ कर देनी है आपको थोड़ी धीमी। तो चलिए गाइस मैं यहाँ से इसकी आवाज़ कर दी धीमी। अभी राइट वाला उसमें वापस क्लिक कर दूँगा। अभी देखिए ये ले लिया एक लड़की बस के मैंने sakil bhai I love you। अभी मैं ये क्लिप लूँगा शकील भाई आई लव यू। गाइस बहुत अच्छी रिंगटोन बनाऊंगा और साथ में शकील भाई का वीडियो भी बनाऊंगा स्टेटस, इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक बना दिए। फिर इसका 3 डॉट करके इसकी डुप्लीकेट फाइल बना लेना। जो आपने क्लिप लिया इसकी डुप्लीकेट बनाई, जो आपने सॉन्ग लिया है उसका नहीं बनाना। सिर्फ आज जो आपने क्लिप लिया उसकी भी इस तरह आपको बनाते जाना एक एक के आगे। तो अभी आपको मैं सुनाता हूँ किस तरह की हमारी रिंगटोन बन चुकी है। sakil bhai I love you। लो आ गया तुम्हारा हीरो। sakil bhai I love you। sakil bhai I love you। sakil bhai I देखिए कितने मैं कट मैं इसको थोड़ा सॉन्ग को कट करके इसको थोड़ा यहाँ से ले लेता हूँ। अभी देखिए sakil bhai I love you। sakil bhai I love you। बाबू sakil bhai I love you। sakil bhai I love you। कितने गाइस मस्त रिंगटोन हमारे यहाँ पर बन चुके भी है। शेयर और दर्शन क्लिक के यहाँ से इसको एक्सपोर्ट वो कर लेना। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।